हेलो फ्रेंट्स वेल्कॉम बेक टु में चैनल दिस पर्णी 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 की चैनल सो कैसे हैं आप सब आई होग के आप सब अच्छी ही होंगे क्योंकि आप तो लोगडाउन फोर चल रहा है स्टार्ट हो गई है सो क्या करें और घर पर ही रहना है और हेल्दी रहना है सो फ्रेंट्स अगर आप मेरे नहीं है तो प्लेग मेरे चैनल को दूश्य कर लें इस टाइप की वीडियो देखने के लिए और पासबली घंटी को भी तबालें क्योंकि वह बिल्कुल फ्री है और इससे आपको नुटी और सभेद भी हो रहे हैं साथ ही डेंट्रॉफ बगेरा या फिर जुएं भी हैं तो उससे केश से निकाल सकते हैं बहुत यसन तरीके से आज में लेकिए हूं टिर्स इसके लिए सबसे बहतरी है मे hetay daana में होती है हाइ प्रोटिन और निकोटयनिक असीड कॉंटेंट जो की बेनिफिचल है, hair fall के लिए और dandruff के लिए और ये scalp की problems को ठिक करती है, यानि dryness, eachiness और damage को भी ठिक करती है, hair breakage को ठिक करती है, और अगर आपके बाल पतले हो रहे हैं, तो उसे भी ये heavy करेगी, घना बनाएगी, साथ ही हमने इसे रात बर एक लोगे की कडाई में विगो कर रख दिया था, तो इस तरह से ये काले-काले बन गए है, तो पानी में भी उसकी जो nutrients और प्रोटीन से वो आ जाएंगे, और उसकी goodness, तो उसे हम रात बर भीगाने से क्या होगा, उसमें iron भी आ गई, क्योंकि iron भी हमने बालों के लिए बहत ही beneficial है, तो इस तरह से आप रात क सो उसे हम अभी मिक्सी में पीस लेंगे, और अगर आप चाहें, अगर सिलवट्टा है, तो आप उसमें मी पेस्ट बना सकते हैं, तो इस तरह से ये पेस्ट बन जाएगी, और इसी सिर्फ इसी पेस्ट को आपको लगाना है आपके बालों में, जो कि आपकी बालों के dryness को खतम करेगी, और डेंड्रोफ को खतम करेगी, साथ ही अगर जूएं भी हैं, तो वो भी निकल जाएगे, और आपकी बाल अगर समय से पहले सब्वेद हो गए हैं, तो सब्वेद बाल धीरे धीरे काले बनते जाएगे, साथ ही आपकी बाल हिबी बनेंगे, यानि काले बनें और 2 hours के बाद सादे बारी से बालों को दो ले तो आपको next day बाल दोने के बाद फील हो कि आपके बाल के इने soft बन गए है smooth बन गए है और आपको पहली apply में ही पता चल जाएगी कि इससे बाल नहीं जड़ते हैं बालों के लिए बहुत इफेक्टिव है और बालों की स्वास्त बढ़ाई यानी बालों को हेल्दी बने काले बने लंब्या और खेने बने इस सब्सक्राइब ज्यद्धा वीडियो थैंक्स पर वाचिंग पिर हुलेंगे बाई टेक क्याने गड़ ब्लेस्ट गड़